जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे आप सब? होप सो के सब ठीक होंगे। और जी पीछे से चीखों की आवाज़ आ रही, क्या हो गया दुआ? फ्लू। तो जी कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। और जी सर्दी आ गई है, सर्दियों में फ्लू ना हो ये हो ही नहीं सकता। ये तो हर घर में, हर बच्चे बड़े को, बुजुर्ग को, हर किसी को जो है फ्लू जो है हमारी जान नहीं कभी भी छोड़ता। तो दुआ को भी छींकें आ रही हैं। इतनी छींकें दुआ आपको आ रही हैं? पता नहीं, डस्ट लगते गई है। क्या कर रही हो आप? रीडिंग कर रही हो? अच्छा इधर तो देखो, सलाम करो। क्या हो अस्सलाम गया? वालेकुम। हाँ छींके मारी है दुआ ना, कोई बात नहीं। मैं अच्छा तो चलिए जी, दुआ को तो छींके आ रही हैं और फ्लू इसको अब हो ही गया। तो चलो अब ये कि दुआ टैबलेट्स को रहने दो, डॉक्टर के पास नहीं जाते। मैं आपको एक बहुत ज़्यादा अच्छी क्विक होम रेमेडी बना के देती हूँ जो बहुत ही बेस्ट कावा है, जिससे आपका जो है फ्लू बिल्कुल ठीक हो जाएगा। क्या ख्याल है, बना के लाऊं? बिल्कुल जल्दी से कम 5 मिनट लगेंगे और हमारा जो है फ्लू और कफ जो है, बच्चों का जो मेन प्रॉब्लम है सर्दियों में, बच्चों का भी बड़ों का भी, मेरा तो नाक बंद ही रहता है अभी पूरी सर्दियाँ, स्पेशली रात के टाइम। तो चलें बनाते हैं कहवा, दुआ को भी बुलाते हैं। अब शुरू तो मैंने ब्लॉग किया था, लेकिन अब ये कि बीच में इसको जो छींकें आने लगी तो मैंने सोचा कि चलें कहवा बनाते हैं फ्लू के लिए, तो आप लोगों के लिए भी बहुत हेल्पफुल हो सकता है। तो चलते किचन में बनाते हैं, देखते हैं घर में क्या क्या चीज़ें, हर चीज़ जो घर में अवेलेबल होती है जिससे हमने बनाना है कहवा, और मैं अक्सर बनाती भी रहती हूँ। तो चलते हैं किचन में बनाते हैं फ्लू से निजात पाने के लिए कहवा। तो जी चलते हैं किचन में और बनाते हैं कहवा। और ये अफाक साहब, तुम किधर रेडी हो रहे हो? कहाँ जाने लगे अफाक? कहाँ जा रहे हो? तुम्हें तो नहीं फ्लू, छींके तो नहीं आ रही है? मुंह से बोलो, ऊपर मुंह करके। है छींके तो नहीं आ रही अफाक? नहीं आ रही। तो अफाक को तो छींके फ्लू नहीं है, तो दुआ को है, मुझे भी थोड़ा थोड़ा है। और दुआ पहले ही इधर बैठ गई है जी। दुआ की मेन जगह किचन में आऊँगी तो दुआ ने इधर बैठ जाना है। हाँ तो चलें दुआ बनाते हैं हम कहवा, देखते हैं हमारे पास क्या क्या चीज़ें पड़ी हैं। अच्छा जी बना लेते हैं कहवा फ्लू के लिए। ओहो फ्लेम को कर लिया है ऑन, ऑन भी हो गई है। थोड़ा स्लो करते हैं। इसमें जी हम पानी ऐड कर देंगे, और सबसे इसमें मेन चीज़ें जो है अदरक, लहसुन, ठीक है, जिंजर गार्लिक, इसको छीलना है। दुआ आप इधर हो साइड पे, इसको छीलते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये काट रही है मम्मा अदरक, और ये लिया हमने देसी लहसुन, ठीक है, क्योंकि हम भी देसी हैं। और ये जो है ना लहसुन के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, ये एंटी बैक्टीरियल होता है, तो इससे जो है ना बहुत से जो है फ़ायदे हैं। इससे जो हमारा फ्लू है ना, वो फ्लू ठीक होने में जो है बहुत हेल्पफुल है ये। स्पेशली गार्लिक, गार्लिक हालांकि इतने लोगों को मैंने नहीं देखा इसको कहवे में ऐड करते हुए, लेकिन सर्दियों के लिए बहुत बेस्ट है ये गार्लिक। और अच्छा जी ये देखो मैंने लहसुन और अदरक ले लिया है। अब इसमें पानी बॉयल हो रहा है, पानी में हमने ये ऐड कर देना है। अदरक का हमने छिलका नहीं उतारना, ठीक है ना। और अभी इसको थोड़ा कुक करते हैं, फिर दिखाते हैं इसमें हमें क्या ऐड करना है। अच्छा ये देखें अदरक और लहसुन ऐड किया है, और ये थोड़ा सा हमने जो है 1 इंच जितना ये दालचीनी, सिनेमन, ये ऐड कर देना है। ये बहुत अच्छा रहता है, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बहुत बेस्ट है ये जो है दालचीनी। बस इसको जो है 5 मिनट बॉईल करते ताकि सारी चीज़ों का जो है निकल आए असर बाहर। तो फिर दिखाते हैं आपको। छींकें आ रही हैं मुझे, और मम्मा कावा बना रही हैं। मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, मजबूरन पीना पड़ेगा। अच्छा और इसमें ऐड करेंगे हम ये क्या कहते हैं, गुड़, ठीक है। ये मैंने तोड़ के ना पीस के रखा हुआ है छोटे छोटे पीस करके, तो ये हम लास्ट में ऐड करेंगे जब वो अच्छी तरीके से कहवा हमारा जो है कुक हो जाएगा। कलर देखें इसका निकलने लग गया सारी चीज़ों का। बस इसमें और कोई चीज़ नहीं हमने ऐड करनी। अच्छा जी ये जो मैं आप लोगों को कहवा बनाना सिखा रही हूँ, इसमें जो गार्लिक है ना उसका बहुत ज़्यादा जो है उसके बहुत ज़्यादा जो है बेनिफिट है, एंटी बैक्टीरियल होता है, जो कि हमारे होने वाले फ्लू का जो वायरस है, इन्फेक्शन है, उसको ख़त्म करता है और बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और चेस्ट इन्फेक्शन भी बच्चों का दूर करता है। तो अब जैसे कि अब दुआ ने पीना है ना, देख लेना सुबह तक बिल्कुल ठीक होगी इंशाल्लाह।
पी लेना थोड़ा सा, दवाई से तो बेहतर है ना। और गुड़ भी खिलाना चाहिए बच्चों को, गुड़ भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है। चीनी से बेहतर है आप थोड़ा थोड़ा पीसना बच्चों को गुड़ का दिया करें, उससे उनका जो है गला साफ रहता है और जो है खांसी भी नहीं होती। तो बस ये कहवा बनता है, दुआ को पिलाते हैं, फिर दुआ आपको बताएगी कैसा टेस्ट है। अच्छा, अब इसमें थोड़ा सा गुड़ ऐड कर देंगे क्योंकि बच्चों के लिए बनाना है थोड़ा मीठा, ताकि उनको जो है, वैसे भी नुकसान नहीं है गुड़। अच्छा, गुड़ ऐड करने के बाद ना इसको हमने 1-2 मिनट और पकाना है बस इसको फिर हमने थोड़ा सा ठंडा करना है, दुआ को पिला देना। अगर कोई बड़ा है, अगर आप लोग लेमन से आपको एलर्जी नहीं है या गला ख़राब नहीं होता, तो आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं। तो गाइस मैं कहवे का वेट कर रही हूँ कब तक बनेगा, ट्राई करेंगे कैसे। मुझे नींद भी इतनी आ रही है, अगर मैं सो गई ना तो मम्मा ने मुझे उठा के पिलाना है, इससे अच्छा मैं पी लेती हूँ। अच्छा, ये कहवा हमारा बन गया है फ्लू के लिए, और साथ थोड़ा सा मैंने गुड़ रख लिया। अगर जैसे बच्चे को टेस्ट ख़राब लगे या फीका लगे तो वो गुड़ बाद में खा सकता है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो चलो आ जाओ दुआ, अंदर स्पून ले आओ, मैं आपको ये टेस्ट करवाती हूँ। अभी ना ये कहवा बहुत ज़्यादा गर्म है, तो ठंडा होता है ना थोड़ा, फिर दुआ को पिलाते हैं। दुआ को ना थोड़ा फूंक मार मार के पिलाते हैं क्योंकि ठंडा भी नहीं होने देना हमने। दुआ मज़े का है। इतना गंदा फ्लेवर है ना, लहसुन का टेस्ट नहीं ना इतना आ रहा है इसमें। तो आप लोग भी देखे, दुआ पी सकती है तो आप लोग क्यों नहीं पी सकते? गंदी दवाइयों से तो जान छूटेगी ना। और वो देखो पीछे क्या है, देखो वो दिखाओ जो आपने केक बनाया दोनों। ये देखें गाइस, दुआ ने बनाया हैप्पी बर्थडे का केक, कितना प्यारा लग रहा है ना। ये देखिए कितना, जूम कर ऐसे, ये पूरा देखें ये, और इस पे ग्लिटर भी लगा है। वाह, वेरी नाइस। तो ये दुआ बनाना सिखाएगी किसी दिन आप लोगों को, ठीक है ना? तो दुआ आप ये अपना पिए, ठीक है? और सबको बच्चों को बोलो कि अच्छा टेस्ट है, आप लोग भी ज़रूर पीना, गंदे सिरप से तो अच्छा है ना। सही बात है। हाँ, मैं कहवे बिल्कुल नहीं पीती थी, लेकिन ये मुझे बहुत मज़े का लगा। ये देखो देखो मैं भी पी रही हूँ, मुझे भी फ्लू है, नाक बंद ही रहता पूरी सर्दियों में। आप तो पी सकती हैं क्योंकि आप बड़ी हैं। बड़ी हूँ लेकिन फिर भी बाबा को भी बुला के लो, बाबा को भी पिलाते हैं। ओके। अच्छा जी, ये जो कहवा बनाया ना, बहुत अच्छे इसके बेनिफिट हैं, बहुत फ़ायदेमंद है। मैं और दुआ के बाबा तो पीते रहते हैं, लेकिन इसको फ़र्स्ट टाइम पिलाया। मैंने कहा अब क्या डॉक्टर के पास जाना, तो डॉक्टर ज़रा सा कुछ बच्चों को तो आप लोग डॉक्टर के पास लेके भागते हैं, लेकिन कोशिश किया करें कि आप लोग जो है फ़ौरन बच्चों को कुछ ना कुछ तो दें। लेकिन डॉक्टर के पास भी जाना बेहतर है, वो फिर बाद में आप सेकेंड ऑप्शन होता है। लेकिन इसको इतना ज़्यादा फ्लू नहीं था, ज़्यादा होता ना तो फिर मैं भी सीरम मंगवा लेती, थोड़ा ही था, तो इस कहवे से जो है ना इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। और जिन बच्चों को सीने में वो चेस्ट इन्फेक्शन रहता है, नोज़ बंद रहता है और खड़खड़ होता है ना सीना, छोटे बच्चों को अक्सर ऐसा होता है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों को नहीं, जो बॉर्न बेबी होते हैं, मतलब 1 साल के बाद के जो बच्चे होते हैं उनको, क्योंकि 6 मंथ तक तो बच्चों को हम पानी तक भी नहीं पिलाते ना। तो बस ये जो है बच्चों बड़ों के लिए पिएं, सर्दी से महफूज रहें, कवर करें, स्पेशली नेक को, गर्दन को कवर करके जाएं, और मास्क का यूज़ करें। तो इंशाल्लाह आप लोगों को फ्लू जो है, फ्लू वैसे भी जान नहीं छोड़ेगा, आप लोग जितनी मर्जी एहतियात कर लेंगे तो मुझे पता है, लेकिन फिर भी एहतियात करना हमारा फ़र्ज़ है। तो जी ये थी आज की हमारी रेमेडी, जो कि क्विक बनी है, घर में चीज़ें अवेलेबल होती हैं। गुड़ नहीं है तो शहद डाल लें, शहद नहीं है तो गुड़ डाल लीजिए, चीनी का यूज़ नहीं करना इसमें। और जी इंशाल्लाह और ऐसी ही रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ज़रूर बना के ट्राई करना, बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को भी ज़रूर देना। तो जी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए, और अच्छा सा कमेंट भी कर दिए अगर रेमेडी अच्छी लगी है तो। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलती हूँ, दुआ में याद रखिए, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। और ठीक भी हो गई, अभी 2 स्पून पिए और जो है बच्ची उठ के खड़ी भी हो गई है, अब तुम्हारी छींकें भी बंद हो गई हैं। वाह वाह क्या बात है। मेरा खुल गया। ओके, अल्लाह हाफिज़।